हाय गाइस, ये देखिए मॉर्निंग का टाइम है। मेरा बजीज बर्ड कैसे खेल रहे हैं, कैसे एक्टिव है ये दोनों, कितना खुश है। सुबह ये लोग बहुत हैप्पी मूड में रहते हैं। पूरा दिन शुरू होता है ऐसे ही इन दोनों का। और मैं बहुत प्यार करती हूँ इन लोगों से भी। ऐसा लगता है कि मेरे ही कुछ अपने यहाँ पे है ऐसा। और गाइस, सबसे इंटरेस्टिंग बात है, ये लोग बात नहीं कर सकते लेकिन ये लोग मेरा आवाज़ और मेरा सिटी को सुन के भी रिएक्ट करते हैं, समझते हैं। मैं अगर बुलाने से ये ऐसे गर्दन टेढ़ा करके देखते हैं गाइस। बहुत चालू है दोनों के दोनों। और आज मैंने इन लोग को थोड़ा सा गाजर ग्रेट करके भी दिया है, बहुत सीड खाते हैं इसी वजह से। और ये देखिए दोनों बहुत खुश है आपस में। और मैंने आज इन लोगों का केस भी साफ़ कर दिया है अच्छी तरीके से। उन लोगों का खाना नीचे गिरता है, जिस वजह से मैंने यहाँ पे हार्ड प्लाईवुड का पेपर भी रख दिया है, ताकि इन लोग का खाना नीचे गिरने से वो लोग उठा नहीं पाते हैं। तो गाइस, आप लोग मेरा चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करो। और ये बजीज देखिए बहुत हैप्पी है, बहुत ज़्यादा हैप्पी है। और मैं भी इन लोगों को लाके मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हूँ इन लोगों के साथ में। और आप लोग मेरे वीडियो को देखते रहिए, और देखने के लिए थैंक यू।